अविराम धूप के नीचे एक अकेला किसान अपने खेत में काम करता है। पसीने की बूंदें उसके अनुभवी चेहरे पर निशान बना रही हैं। प्रत्येक गतिविधि जानबूझकर की जाती है, जो उनकी फसलों को पालने में किए गए कड़ी मेहनत का प्रमाण है। उनके चेहरे पर बनी लकीरें अटूट समर्पण की कहानी कहती हैं। यह उस भूमि के प्रति एक मौन श्रद्धांजलि है जिसकी वह खेती करते हैं। किसान के घर के अंदर अनाज के पहाड़ खड़े हैं, फिर भी चूहों का एक स्पष्ट डर हवा में भारी है। किसान घर में एक छोटी बिल्ली पेश करता है, अदृश्य खतरे के खिलाफ उम्मीद की किरण। बिल्ली एक तेज शिकारी में बदल जाती है। उसकी सटीक हरकतें किसान के चिंतित चेहरे को तुरंत राहत दिलाती हैं। समय बीतता है, किसान और बिल्ली के बीच गहरी दोस्ती का ताना बाना बुनता है। उनका बंधन हर गुजरते मौसम के साथ गहरा होता जाता है। एक छाया उनके शांतिपूर्ण अस्तित्व पर